हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। ओके, तो पिछले वीडियोस में हमने वॉवेल साउंड्स पढ़े। हमने ए के लॉन्ग एंड शॉर्ट पढ़ा, ई का लॉन्ग एंड शॉर्ट पढ़ा। अब आज हम पढ़ने जा रहे हैं वॉवेल साउंड आई। ठीक है, आई के जो साउंड होते हैं वो क्या क्या हैं। अब आई थिंक अभी तक पिछले जो आप लोगों ने वीडियोस देखे हैं, तो पिछले वीडियोस को आप लोगों ने अच्छे से देखा होगा, प्रैक्टिस की होगी। एंड आई होप कि आप सभी लोग घर पे रेगुलर रीडिंग भी कर रहे होंगे। ठीक है, तो देखिए, अगर आप रेगुलर रीडिंग नहीं कर रहे हो तो ध्यान रखिएगा, ये सब पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं, फिर तो आप एक भी वीडियो मत देखो, है ना। सिर्फ वीडियो देखने से काम नहीं चलेगा बेटा, थोड़ी सी रीडिंग आपको करनी पड़ेगी। तो रिक्वेस्ट है मेरी, जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं, इस बात को ध्यान रखें कि डेली एक चैप्टर रीडिंग ज़रूर करें। और जब भी रीडिंग करें तो जो ये मैं स्पेलिंग के स्ट्रक्चर्स आप लोगों को बताता हूँ, ये वॉवेल के साउंड्स जो मैं बता रहा हूँ, इन पर फोकस करें। जब भी आप शब्दों को पढ़ते हैं तो उसमें किस तरह का वॉवेल स्ट्रक्चर है, किस तरह का स्पेलिंग स्ट्रक्चर है, कौन से वॉवेल्स आ रहे हैं, कौन से कॉन्सोनेंट आ रहे हैं, किस तरह से उसको प्रोनाउंस किया जाना चाहिए, इन सारी चीज़ों पर फोकस करें। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का टॉपिक है आई। तो सबसे पहले हम देखते हैं आई का शॉर्ट साउंड। और बेटा, आई का जो शॉर्ट साउंड होता है, आई का शॉर्ट साउंड ठीक वैसा ही होता है जैसा कि हिंदी में छोटी ई का साउंड होता है ना। छोटी ई का साउंड क्या होता है? ई, राइट। ई, हल्का सा, ज़्यादा खींचना नहीं है, क्योंकि आप ज़्यादा ई कर दोगे तो फिर वो बड़ा बड़ी ई हो जाएगा, बड़ी ई का साउंड हो जाएगा। और हमें कौन सा साउंड चाहिए? छोटी ई का, यानी कि ई। ठीक, तो फिर इस हिसाब से आई टी को क्या पढ़ेंगे? इट। टी से ट होता है, आई से ई, तो ई और ट। ठीक हो गया, इट। सो एल आई टी लिट, पी आई टी पिट, बी आई टी बिट, एंड एस आई टी सेट। ठीक है, आई एन, इन। ओके, सो पी आई एन पिन, बी आई एन बिन, एस आई एन सिन, एंड एफ आई एन फिन। नेक्स्ट है आई जी, इग। अब प्लीज ये मत सोच लेना कि इस जी के इधर पर आई लिखा हुआ है तो इसे ज पढ़ेंगे, ऐसा नहीं है। कल भी मैंने बताया था, फिर मैं रिपीट कर देता हूं कि जी के अगर हम राइट साइड में आई लगाते हैं तो उसे ज पढ़ते हैं, लेफ्ट साइड है तो देयर इज नो प्रॉब्लम, ग ही पढ़ेंगे। सो पी आई जी पिग, बी आई जी बिग, डी आई जी डिग, एंड एफ आई जी फिग। इज दैट क्लियर? नाउ आई एल, एल से ल होता है, सो आई एल इल। इज दैट क्लियर? आई डबल एल इल, एफ आई डबल एल फिल। देखो, एफ से फ, आई डबल एल इल, तो फिल। बी आई डबल एल बिल, एस टी आई डबल एल स्टिल। आई एम इम। ओके, आई एम इम, एम से म होता है ना, एम। एम को क्या प्रोनाउंस करते हैं? म। तो आई एम इम, डी आई एम डिम, एस एल आई एम, देखना, एस से स, एल आई एम से लिम, स्लिम। राइट, साउंड्स को जोड़ते जाइए। ठीक है, हालांकि अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ब्लेंड साउंड्स कैसे बनते हैं। ब्लेंड, अभी देखिए, आप लोगों ने वॉवेल्स में तो ब्लेंड देख लिया, जैसे यहाँ पर आई और ई का ब्लेंड है, आई और ए का ब्लेंड है। इससे पिछले वीडियोस में भी आप लोगों ने इस तरह के ब्लेंड देखे कि दो वॉवेल एक साथ आ रहे हैं। ठीक है, फिर दो कॉन्सोनेंट्स जब एक साथ आते हैं तो उन्हें कैसे पढ़ते हैं, ये भी हम पढ़ेंगे आगे। फिलहाल अभी इस पर ध्यान देते हैं। आई, आई एम से एम, तो डी आई एम डिम, एस एल आई एम स्लिम। और ये देखिए, थोड़ा सा बड़ा वर्ड है, लेकिन कोई बात नहीं, हमें साउंड्स का नॉलेज अगर है तो कितना भी बड़ा वर्ड हो हम पढ़ लेंगे। आई एम इम, ठीक है। पी ओ आर, पॉर, पॉर। ठीक है, ओ का शॉर्ट साउंड क्या होता है? ओ, है ना। नहीं याद है, पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं आपने, आपको नहीं पता,
तो जाकर के एक बार देख लीजिए। ठीक है, POR पॉर, TAN टैन, टैन, AN शॉर्ट साउंड है ना, TAN टैन, और फिर एक और ट है तो मिल गया, तो हो गया टेंट, टेंट नहीं टेंट, ए है ना, तो इम्पोर्टेंट, और पूरा मिला देंगे तो क्या हो जाएगा, इम्पोर्टेंट। ठीक, अब ये फिर से देखो आर आ गया, आर, जैसा कि पहले भी कहा था कि आर जो होता है वो बहुत ही स्पेशल है, थोड़ा सा स्पेशल कॉन्सोनेंट है, वो वॉवल्स के साथ मिल करके डिफरेंट साउंड करता है। तो आई आर का साउंड पता है क्या आएगा, अर, अर। आई थिंक पिछले वीडियोस में भी मैंने बताया था कि आई आर, ई आर और ओ आर, इनका साउंड होता है अर। क्या होता है, अर। मैं फिर रिपीट करूंगा, अर। ठीक है, मतलब अ और र, अर। सो GIRL, देखना अर, अर बीच में आया है, जी से ग, एल से ल। ठीक, तो आई आर अर, और एल इस साइड एल है तो अर ल, ल, और इधर पे है ग तो गर्ल। ठीक है, गर्ल। इसी तरह से SHIRT शर्ट, शर्ट, राइट। अब देखो DIR डर, डर, और TY टी। ठीक है, डर्टी, डर्टी, जानते हो ना। देखो Y लास्ट में लगा हुआ है, और Y जब भी किसी वर्ड के एंड में होता है, लास्ट में होता है, तो उसे कैसे प्रोनाउंस करते हैं, ई की तरह। पता है क्यों, क्योंकि बेटा ये जो Y है ना, Y, इस Y को सेमी वॉवेल भी कहते हैं। सेमी वॉवेल इसलिए क्योंकि आधा वॉवेल है, ये वॉवेल की तरह भी एक्ट करता है, और मोस्टली तब जब ये एंड में हो, मोस्टली, हमेशा नहीं, मोस्टली। क्योंकि कुछ साइंटिफिक वर्ड्स, कुछ मैथमेटिकल वर्ड्स आपको ऐसे भी मिल जाएंगे जिसमें ये वाई आपको बीच में भी मिलेगा। ठीक है, लेकिन मोस्टली जो इंग्लिश के वर्ड्स होते हैं उनमें वाई अगर एंड में है तो ये वॉवेल की तरह साउंड करता है। और पता है कौन सा वॉवेल, आई की तरह, है ना। आई की तरह कैसे, कि या तो आई से ई, आई का साउंड अभी हम पढ़ रहे हैं ना, आई का शॉर्ट साउंड ई, और लॉन्ग साउंड क्या होता है, आई। ठीक है, तो वाई भी आई की ही तरह एक्ट करता है। जरा वाई बोल करके देखना जरा, वाई, आई, सुनने में सेम लगता है ना, ठीक इसी तरह से। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे देखेंगे आई के लॉन्ग साउंड। ठीक है, तो आई का लॉन्ग साउंड कैसा होता है, आई का लॉन्ग साउंड कैसा होता है, याद करो मैंने ट्रिक बताई है ना, कि जिस आई मीन जिस साउंड से या जिस तरह से आप उस लेटर को, उस वॉवेल को प्रोनाउंस करते हो, वही उसका लॉन्ग साउंड भी होता है। तो आई को हम आई बोलते हैं ना, तो आई का लॉन्ग साउंड भी क्या है, आई। ठीक है, वैसे आपको बता दूं एक्चुअल प्रोनाउंसिएशन होता है आई। ठीक है, आई, पर लेकिन हम लोग ज्यादातर बोलते क्या हैं, आई, है ना, आई बोलते हैं, जबकि होता क्या है एक्चुअल प्रोनाउंसिएशन, आय, आय। ठीक है, आय। हम्म, तो कोई बात नहीं, अगर आप आई बोलते हो बोलो, लेकिन कोशिश करो सुधारने का इसको, है ना। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं। तो फिर आई टी, अब देखना, आई टी था तो इट था, लेकिन आई टी ई हुआ तो ये हो गया आइट। ठीक है, आइट, डू यू गेट इट। मैंने बताया ना कि ये जो ई है इसको मैजिकल वॉवेल भी कहते हैं। अब मैजिकल इसलिए कहते हैं क्योंकि ये जो ई है, ये जब किसी और वॉवेल के साथ आता है तो ये उस वॉवेल का लॉन्ग साउंड क्रिएट कर देता है। ठीक है, इसलिए इसको थोड़ा इस मैजिकल वॉवेल भी कह सकते हो आप। सो KITE काइट, BITE बाइट, RITE राइट,
MITE, might. ओके, नाउ IN, in, और E आ गया तो आयन, है ना। जैसे ही INE हुआ तो ये इसका प्रोनाउंसिएशन क्या होगा, आयन। तो NINE, नाइन, FINE, फाइन, MINE, माइन, LINE, लाइन। ठीक है। ओके, नाउ ILE, एल से ल होता है, IL, इल पढ़ा था ना हमने, तो ILE हो जाएगा आयल, है ना, आयल। तो FILE, फाइल, SMILE, स्माइल, BILE, बाइल, और NILE, नाइल। ठीक। अब ये N कैपिटल क्यों लिखा है मालूम है? ये N मैंने NILE जो नाइल लिखा हुआ है, इसमें N कैपिटल क्यों लिखा है? अगर इसका रीज़न आप जानते हैं तो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो अगर आता है इसका आंसर कि ये N कैपिटल क्यों बना हुआ है, तो प्लीज़ अभी वीडियो को पॉज करें, कमेंट पे जाएं और लिख करके मुझे जवाब दें, ठीक है। वैसे चलिए, जिनको नहीं पता मैं बता दूं, नाइल एक रिवर है, ठीक है। नाइल एक रिवर का नेम है जो कि इजिप्ट में है। आपने शायद पढ़ा होगा जीके वगैरह में, कहीं ना कहीं ज़रूर पढ़ा होगा। ये नाइल इज़ द लॉन्गेस्ट रिवर इन द वर्ल्ड। नहीं, दुनिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? नाइल, हिंदी में नील कहते हैं, ठीक है। खैर, आगे बढ़ते हैं। अब बात करें IE की, ठीक है। इससे पहले जब ई के साउंड पढ़े तब उसमें भी आपने पढ़ा था EI, है ना। EI नहीं देखा है तो पिछला वीडियो चेक कर लेना। EI तो वो लॉन्ग साउंड क्रिएट कर रहा था ई, तो यहां पर भी ऐसा ही है, ठीक है। यहां पर भी ऐसा ही है, आई और ई मिल करके लॉन्ग साउंड ई क्रिएट करते हैं। तो ये थोड़ा सा डिफरेंट है ना। डिफरेंट क्यों? क्योंकि यहां पर आई तो नहीं आ रहा ना, वरना आई का लॉन्ग साउंड तो आई होना चाहिए। तो फिर आई ई करके ई क्यों हो रहा है? ठीक है। अब है तो है बेटा, क्या ही कर सकते हैं। तो RE, री, CIE, सी, और V से व, क्योंकि क्योंकि लास्ट में अगर ई होता है तो उसे प्रोनाउंस नहीं करते। तो रिसीव, रिसीव। अब यहां पर सी को स क्यों पढ़ा है? सी को यहां पर स क्यों पढ़ा है? इसका जवाब जिसे भी आता हो वो कमेंट्स में जाकर के लिखकर बताए मुझे कि सी को यहां पर स क्यों पढ़ा, ठीक है। ओके, तो जिन्हें नहीं पता उन्हें बता दूं। वैसे तो मैं पिछले वीडियोस में कई बार जिक्र कर चुका हूं, बट चलिए फिर भी बता देता हूं कि सी के बाद यानी राइट साइड में अगर ई, आई या फिर वाई हो तो सी को स पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? स। ठीक जिस जिस तरह से आप एस को स पढ़ते हो। तो रिसीव, THIEF, देखो टी एच को कई जगहों पर थ भी पढ़ते हो और द भी पढ़ते हैं। नहीं, THE द बोलते हो कि थ बोलते हो? THE जब लिखा होता है तो इसे आप द पढ़ते हो ना, द। लेकिन TOOTH, टूथ नहीं, टूथ दांत, टूथ, थ। वैसे थोड़ा हल्का सा प्रोनाउंसिएशन होता है, बहुत ज़्यादा भारी नहीं होता कि थ कस के बोली दो, लेकिन आदत में है, बोलते हैं, क्या होगा। चलो कोई दिक्कत नहीं, धीरे धीरे करके सारी जो जो कमियां हैं छोटी मोटी सी उनको दूर करेंगे, धीरे धीरे ऐसे ही होंगी, ठीक है। और देखो एफ से होता है फ, तो THIEF, थीफ, थीफ। ओके, MOVIE, मूवी, मूवी। अब इन दोनों में आप थोड़ा सा देखेंगे कि हल्का सा डिफरेंस है। यहां पर अभी तक हमने IE का साउंड पढ़ा ई, ठीक, लेकिन ये वाले डिफरेंट है। यहां पर आई का जो एक्चुअल लॉन्ग साउंड है वही आता है, यानी कि आई। तो ऐसा नहीं है कि आई ई करके आई का एक्चुअल साउंड नहीं आता, आता है, बिल्कुल आता है।
ठीक है, लेकिन ये भी होता है इसलिए बता रहा हूं। तो LIE lie, DIE die, ओके। फिर से रिपीट कर देता हूं, LIE lie, DIE die, ओके। नाउ IA, नाउ IA, सो यहां पर भी DIA डायल, डायल फोन नंबर डायल करते हैं ना, डायल, ठीक है। TRIAL, TR से हो गया ट्र, ट्र, और IAL से आयल, तो ट्रायल, ट्रायल, ठीक है, ट्रायल। अब इन दोनों में आप देखिएगा साउंड डिफरेंट है, कई वर्ड्स हैं जिनमें डिफरेंट होता है। तो मैंने पहले भी आप लोगों से कहा है कि देखो जो वर्ड्स एक्सेप्शन वाले हैं, जिनमें थोड़ा अलग साउंड होता है, तो ये चीज़ें तो बेटा रेगुलर रीडिंग से ही आती हैं, ठीक है। आप जितना ज़्यादा रीड करोगे उतना ज़्यादा ही आपको पता चलेगा। और अगर सिर्फ इतने में ही लिमिटेड रहोगे तो बेटा सीख नहीं पाओगे, देखो सॉरी है। तो सिर्फ वीडियो से काम नहीं चलेगा, रीडिंग भी करते रहें। PIANO, एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, पियानो, सब जानते हो पियानो। तो यहाँ पर तो आई साउंड नहीं आया, डिफरेंट है। ठीक उसी तरह से हमारे देश का नाम IN इन, यहां तक तो देखो शॉर्ट साउंड है, IN इन, और DIA डिया, इंडिया, है ना, इंडिया। तो IA का साउंड क्या निकल रहा है यहाँ पर, या, ठीक है, या। अब IRE, आई का आर के साथ डिफरेंट साउंड होता है ना, आई का आर के साथ डिफरेंट साउंड होता है, पता होगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, फिलहाल तो नहीं है। IRE को आयर ही पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, आयर, आयर। आई का लॉन्ग साउंड आई, और आर से र मिला दिया तो क्या बना, आयर। तो FIRE फायर, WIRE वायर। अब यहां देखिएगा EN N, राइट, EN N, ई का शॉर्ट साउंड होता है तो EN N, और TIRE टायर, N टायर, ऐसे ही करके मिला करके वर्ड्स पढ़े जाते हैं बेटा। फिर SIR सायर, SIRE सायर, सायर, और N आ गया तो सायरन, सायरन, ठीक है। फिर IER, इसका साउंड थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है, वैसे तो आई वाला साउंड इसमें भी आता है, लेकिन डिफरेंट साउंड भी करता है। कैसे, देखिए, TIER टायर, ठीक है, TIER टायर, PIER पायर। लेकिन इन दोनों में थोड़ा सा साउंड डिफरेंट है, और वो कितना डिफरेंट है आप देख लीजिएगा। यहां पर आप एक चीज कॉमन देख पा रहे होगे, दोनों में ही आर है, आर, वैसे सभी में है, ठीक है। यहां पर जो आर है ये डिफरेंट साउंड कर रहा है। कैसे डिफरेंट साउंड, FIERCE, यहां पर FIER को फायर नहीं पढ़ेंगे, यहां पर पढ़ा जाएगा फियर, फियर। इससे पहले वाले वीडियो में आपने EAR का साउंड देखा था, ईयर होता है, ठीक वही साउंड, FIER फियर, और CE सो, फियर्स, है ना, मेरे साथ बोलो, फियर्स, LAZIER, लेजियर, क्या, लेजियर। तो देखा साउंड में डिफरेंस, देखा आप लोगों ने। तो और भी होते हैं, और भी होते हैं, मैंने आपसे पहले भी कहा है कि अभी बस एक जनरल आइडिया आप लोगों को दे रहा हूं, पहले थोड़ा थोड़ा करके पढ़ना सीख जाओ,
क्योंकि अभी से बहुत सारी चीज़ें बता दूंगा तो आप भी डर जाओगे कि अरे सर इतना सारा हमसे नहीं होगा है ना। तो थोड़ा थोड़ा करके पढ़िए, अच्छे से पढ़ें। और जो लोग पढ़ना जानते हैं वो इन स्पेलिंग के स्ट्रक्चर्स को देखें और सीखें कि किस तरह से स्पेलिंग्स फॉर्म होती हैं और किस तरह से ये रूल्स आपको स्पेलिंग लर्न करने में काम आ सकते हैं। ठीक है, आप बुक्स की हेल्प लें, इंटरनेट की हेल्प लें, सीखें और वर्ड्स ढूंढें। जैसे कभी आपको बुक्स में ढूंढे पहले तो आई टी करके वर्ड नहीं मिल रहे हैं तो आप इंटरनेट पे सर्च करिए, है ना, कि आई टी वाले वर्ड्स, उनको रीड करिए, और भी एग्जाम्पल्स मिलेंगे। ठीक है, थोड़ा सा एक्सप्लोर करिए, है ना। ठीक है, तो फिलहाल होमवर्क सेम है, आई के शॉर्ट साउंड के 20 वर्ड्स और आई के लॉन्ग साउंड के 20 वर्ड्स। ठीक है, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में वॉवेल साउंड ओ के साथ। बाय।